एक नंबर गाइस चाय, एक नंबर चाय बन चुका है बिना दूध की। गाइस आज रात यहीं पर रहने वाला हूँ मैं। पता नहीं क्या होगा गाइस, अगर बारिश आ जाएगा तो मैं पूरा भीग जाऊंगा। तो गाइस आज मैं पूरी रात यही खेत में रहने वाला हूँ, यही कैंपिंग करूँगा गाइस। तो गाइस मैंने फिर से घर में गया था, तो ये सब चीज़ लेके आप लोग देख सकते हो गाइस। वो जो त्रिपोल है और बांस भी लेके आया। तो गाइस मैं फर्स्ट टाइम कैंपिंग कर रहा हूँ। तो गाइस मेरे पास कोई भी टेंट नहीं है, तो इसी से आज काम चला लूँगा गाइस। तो आप लोग बस देखते रहो गाइस। अभी बारिश का मौसम है, थोड़ा थोड़ा बारिश आ रहा है, तो मैं टेंट को लगा लेता हूँ गाइस, नहीं तो बारिश आ जाएगा तो मैं भीग जाऊँगा। तो गाइस आप लोग देखते रहना बस। हाँ, अभी मैं टेंट को टपाटप लगा लेता हूँ गाइस। तो गाइस आप लोग देख सकते हो मेरा टेंट बन के रेडी हो चुका है। तो गाइस अभी मैं चाय बनाऊंगा, तो चाय पी के थोड़ा उसके बाद खाने पीने का जुगाड़ करूंगा गाइस। तो आप लोग देख सकते हो गाइस, छोटा मोटा घर बना लिया गाइस, उतना अच्छा पेपर नहीं है मेरे पास। मैंने टेंट को ऑर्डर भी किया, तो 2-3 दिन में आ जाएगा गाइस। उसके बाद अच्छे से अच्छे जगह में जाके, अच्छे लोकेशन में जाके और भी अच्छे से कैंपिंग करूँगा गाइस। तो यही मेरा फर्स्ट कैंपिंग ब्लॉग गाइस। जितना हो सका मेरे से उतना मैंने जुगाड़ किया गाइस, आप लोग देख सकते हो। तो गाइस यही यही घर में मैं पूरी रात रहने वाला हूँ गाइस। आप लोग मौसम थोड़ा देख, बारिश आएगा गाइस, आप लोग देख सकते हो बारिश का मौसम है पूरा। अगर बारिश आ जाएगा तो गाइस आप लोग मेरा पेपर देख सकते हो गाइस, कितना देखो फाटा हुआ पेपर है गाइस। अगर बारिश आ गए तो मैं पूरा भीग जाऊंगा। फिर भी गाइस यहीं पर ही मैं पूरा रात रहने वाला हूँ गाइस।
भीग गया तो कोई बात नहीं गाइस, लेकिन ब्लॉग अच्छा होना चाहिए गाइस, कैंपिंग अच्छा होना चाहिए। आप लोग देख सकते हो मेरा टेंट का पेपर देखो, आप लोग गाइस देख सकते हो। तो गाइस हमारा यहाँ 2-3 दिन से नॉन स्टॉप बारिश हो रहा था। तो गाइस इधर बहुत ज़्यादा मिट्टी जो है बहुत ज़्यादा भीगा है गाइस, पता नहीं आग कैसे जलाऊंगा। तो गाइस लगता है फिर से बारिश आने वाला है, आप लोग मौसम देख सकते हो गाइस। तो चलो अभी हम लोग जल्दी से लकड़ी का जुगाड़ कर लेते हैं। अभी चाय बना रहा हूँ, इतना मेहनत लग रहा है गाइस। जब खाना बनाऊंगा कितना मेहनत होगा गाइस, आग नहीं लग रहा है गाइस इधर। गाइस 20 मिनट ऐसा हो गया, अभी तक पानी का हालत देखो, चाय में देखो अभी तक गर्म ही नहीं हुआ गाइस, आप लोग देख सकते हो गाइस। ऐसे काम नहीं चलेगा गाइस, मुझे गैस खरीदना ही पड़ेगा गाइस। अभी खरीदूंगा कैसे, पैसा भी नहीं है, जुगाड़ करना पड़ेगा कुछ भी करके गाइस। देखो पानी जैसा का तैसा ही है गाइस, 20 मिनट ऐसा हो गया गाइस, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ पानी का। इधर रख देता हूँ मैं इसको फिर से। गाइस अभी जाके पानी गर्म हो रहा है, कितने टाइम के बाद गाइस। होने दो धीरे धीरे, गैस नहीं तो ऐसा ही होगा ना। कितने टाइम बाद जाके गाइस अभी देखो
चाय मेरा बन रहा है। बहुत मेहनत लगा गाइस इस चाय बनाने के लिए। ऐसे काम नहीं चलेगा, गैस खरीदना पड़ेगा। तो गाइस फाइनली मेरा चाय बन चुका है गाइस। कप को थोड़ा धो लेता हूँ गाइस, गंदा होगा शायद। यहाँ पर रख देता हूँ गाइस, एक हाथ से काम चला रहा हूँ। तो गाइस चाय तो बन चुका है। तो गाइस अभी इसको लेके इधर रख देता हूँ, इधर बैठ के आराम से गाइस खा लेता हूँ थोड़ा। बहुत मेहनत लग गया गाइस। मेरा चिप्स किधर गया, पानी की बोतल, इसको भी लेके जाओ इधर, बैठ जा गाइस। एक नंबर गाइस चाय, एक नंबर चाय बन चुका है बिना दूध की। गाइस यही चाय बनाने के लिए मेरे को 1 घंटा लगा गाइस। आग जल ही नहीं रहा था, आप लोग देख ही लिया गाइस। मैंने इवनिंग में चाय बनाना स्टार्ट किया था, देखो अभी रात हो गया, रात में जाके मेरा चाय बन चुका है। कितना मेहनत का चाय है गाइस। अभी थोड़ा सिप खा लेता हूँ। तो गाइस मेरा अभी चाय पीना ख़त्म हो गया, तो थोड़ा बहुत खाना पीना कर लिया गाइस। तो गाइस 2 पैकेट बिस्कुट लेके आया था मैंने और 1 चिप्स लेके आया था और चाय भी पी लिया। तो यही खा के मैं आज पूरा रात को गुजारूंगा गाइस। आज मैंने कोई भी खाना पीना नहीं करूँगा गाइस, यही मेरा लास्ट खाना होगा। तो अभी थोड़ा इधर चड्डी वड्डी बिछा के गाइस थोड़ा आराम से रेस्ट करूँगा थोड़ी देर बाद। तो अभी जाके वो सब चीज़ लेके इधर सो जाऊँगा गाइस। आज रात यहीं पर रहने वाला हूँ मैं। पता नहीं क्या होगा गाइस, अगर बारिश आ जाएगा तो मैं पूरा भीग जाऊंगा, लेकिन क्या करें गाइस, कैंपिंग करने के लिए आया हो तो कैंपिंग तो करना पड़ेगा ना। तो गाइस चाय तो मैंने पी लिया, तो 2 बिस्कुट लेके आया था मैंने, 2 बिस्कुट खा लिया और 1 चिप्स खा लिया, साथ में चाय भी खा लिया। तो और भी कुछ खाना पीना नहीं होगा आज। तो गाइस यही खा के मैं आज रात को यही गुजारने वाला हूँ। तो गाइस रात बहुत हो चुका है, 10:30 बज रहा है गाइस। तो अभी मैं सो जाता हूँ गाइस। देखो मेरा सोने का जगह का इंतज़ाम कर लिया। तो गाइस अभी सो जाता हूँ गाइस। गुड नाइट।